प्रश्न नंबर 1 सही विकल्प चुनकर आई जी बॉक्स આપેલું છે તે માં ખરાની નિશાની કરવાની છે વિદ્યાર્થી મિત્રો પહેલો પ્રશ્ન છે કે શિકારી हिरની કો ક્યાં લઈ ગયા તો આવશે અસ્તપાલ દયાળુ શિકારી ચિત્ર કહાની મે ઇનમે સે કોન નહીં હે તો शेर નહીં હે ઇનમે સે કોનસા પ્રાણી જંગલી નહીં હે તો આવશે ગાય શિકારી કી ગોલી પેટ हिरની કો ક્યાં લાગી તો તાંગ પર સાચો જવાબ આવશે દયાળુ શિકારી ચિત્ર વાર્તા કિસ મૂલ્ય પર આધારિત હે તો પશુ પ્રેમ प्रश्न नंबर छह दिल पसीन जाना मुहावरे का सही अर्थ दीजिए तो दया आना शिकारी को पछतावा क्यों होता है तो शिकारी ने गोली मारी थी दयालु शिकारी कहानी से क्या सीख मिलती है तो पशु पक्षी के प्रति सद्भाव रखना हमारा फर्ज है प्रश्न नंबर दो निम्नलिखित वाक्य को कहानी के घटनाक्रम में लिखिए एक बहुत घना जंगल था हिरनी जंगली में टहल रही थी शिकारी ने हिरनी पर गोली चलाई शिकारी हिरनी को इस्तेफाल ले गया शिकारी हिरनी को जंगल में छोड़ आया प्रश्न नंबर तीन प्रश्न के उत्तर दीजिए हिरनी जंगल में क्या क्या खाती होगी तो हिरनी जंगल में घास और पेड़ पौधों के पत्ते खाती होगी हिरनी के समीप जाकर शिकारी ने क्या किया तो हिरनी के समीप जाकर शिकारी ने देखा कि उसकी टांग में गोली लगी है और उसने एक सावक को जन्म दिया है फिर उसने हिरनी को देखभाल की और उसका अस, उसको अस्तपाल भी वो ले गया शिकारी हिरनी का शिकार क्यों करना चाहता था तो शिकारी मांस के लिए हिरनी का शिकार करना चाहता था शिकारी हिरनी को कहाँ ले गया तो शिकारी हिरनी को पशुओं के अस्तपाल ले गया ब शिकारी ने हिरनी के साथ कैसा व्यवहार किया तो शिकारी ने हिरनी के साथ दयापूर्ण व्यवहार किया क्योंकि उसकी दशा देखकर शिकारी को दुख हुआ था आपने किन किन प्राणियों को देखा है तो मैंने इन पशुओं को देखा है गाय बैल भैंस बकरी घोड़ा हाथी कुत्ता, बंदर बिली ऊंट और गधा। और आपने ज्यादा देखा है तो आप लिख सकते हैं पशु पक्षी के प्रति हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए तो हमें पशु पक्षी के साथ दया और प्रेम भाव के साथ उनकी रक्षा करनी चाहिए ना कि उन्हें परेशान करना चाहिए जंगल में कौन कौन से प्राणी रहते हैं तो जंगल में शेर बाघ हाथी हिरन पालू लोमड़ी सियार खरगोश बंदर आदि जानवर देखने को मिलते हैं दयालु शिकारी कहानी अपने शब्दों में लिखिए एक शिकारी था एक दिन उसे हिरनी का मांस खाने की इच्छा हुई वो बंदूक लेकर जंगल की ओर चल पड़ा जंगल में शिकारी ने एक मोटी ताजी हिरनी देखी वो दूर से दौड़ती हुई उसकी तरह ही आ रही थी शिकारी एक पेड़ के पीछे छिप गया और हिरनी की ओर निशाना साधा दौड़ते हुए हिरनी निशाने की सीध में आते ही शिकारी ने गोली छोड़ी गोली की आवाज सुनकर जंगल के दूसरे हिरन इधर उधर भागने लगे शिकारी हिरनी के पास गया इसने देखा कि हिरनी ने एक छोटे सावक को जन्म दिया है शिकारी की गोली हिरनी की टांग में लगी थी हिरनी की आंख से आंसू बह रहे थे ये दृश्य देखकर शिकारी का दिल भर आया उसे बहुत पछतावा हुआ जंगल से कुछ दूरी पर ही पशुओं के इलाज के लिए एक अस्पताल था शिकारी हिरनी और उसके बच्चे को वहां ले गया डॉक्टर ने हिरनी के टांग में गोली निकाल दी और घाव पर मरहम लगा दिया इलाज से हिरनी को आराम मिला शिकारी हिरनी को बच्चे के साथ जंगल में छोड़ आया वर्णों को कोई भी मात्रा लगाकर महत्तम अर्थपूर्ण शब्द बनाइए प पतंग पानी पीला और पुत्र तो रमत राज्य रविवार और रक्षक सामान साल सरिता सफेद गाय गधा गाव और गोबर ज जग जगत जनता और जोश ल लाभ लाग लौकी और लगान चित्र देखकर कहानी लिखिए વિદ્યાર્થી મિત્રો તમે ચિત્ર જોતાની સાથે તમને ખબર પડી હશે કે અહીં ચતુર કાગડાની વાર્તા છે બરાબર છે અને જે લોમડી છે એ અહીં એની એ પૂરી લેવા માટે આવી છે ચતુર કૌઆ एक बार एक कौए को एक रोटी मिली वो रोटी लेकर उड़ता हुआ एक पेड़ की डाल पर जा बैठा इतने में एक लोमड़ी के लोमड़ी भी नीचे आ गई उसकी नजर कौए की रोटी पर पड़ी उसके मुंह में पानी आ गया उसने सोचा कौए को मूर्ख बनाकर मैं उससे रोटी ले लूंगा लोमड़ी ने कौए से कहा कौआ भैया कौआ भैया कोई गाना सुनाइए ना आपका गाना मुझे बहुत मीठा लगता है कौआ लोमड़ी के चाला की समझ गया उसे लगा कि लोमड़ी रोटी पाने के लिए ये नाटक कर रही है कौए ने अपने चोच की रोटी अपने पंजे से पकड़ ली और वो जोर जोर से काव काव करने लगा ये देखकर लोमड़ी आश्चर्यचकित रह गई अरे ये कौआ तो समझदार लगता है ऐसा वो मन ही मन बोली और चलती बनी फिर कौए ने मजे से रोटी खा ली सचमुच अपनी झूठी बड़ाई सुनकर हमें गुमराह नहीं होना चाहिए प्रश्न नंबर सात विभाग अ में दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द विभाग ब में से ढूंढकर सही जोड़ बनाकर लिखिए और वाक्य में प्रयोग कीजिए आप वहां देख सकते हैं दयालु तो दयालु को विरुद्धार्थी होता है निर्दय दयालु मनोज ने आहत चिड़िया को बचाया निर्दय तो शिकारी निर्दय होता है स्वच्छ तो अस्वच्छ वो काफी स्वच्छ पहलवान है बुखार होने से मोहन आज अस्वच्छ है खुश मैं आज काफी खुश है नाखुश पिताजी ने डांटा इसलिए आर्य आज नाखुश है जन्म तो मरण हिरनी ने एक सावक को जन्म दिया किसी ना किसी दिन मरण निश्चित है प्रश्न नंबर आठ निम्नलिखित वाक्य में संज्ञा शब्द को रेखांकित कर वाक्य फिर से लिखिए महेश हर रोज मंदिर जाता है तो महेश के नीचे रेखांकित करना है मैं अंबाजी गया था तो अंबाजी गुलाब का फूल मुझे पसंद है तो गुलाब हिमालय की चढ़ाई बहुत कठिन है तो हिमालय आज बिल्ली सारा दूध पी गई तो बिल्ली आब संज्ञा नीचे दी गई बातूनी कछुआ और प्यासा कौआ चित्र कहानी कहानी में से कोई एक कहानी लिखिए एक तालाब था तो विद्यार्थी मित्रों अपने बातूनी काछबो वार्ता जुसू तो बातूनी कछुआ एक तालाब था उसमें कछुआ रहता था वो बहुत बातूनी था वो दो हंस भी रहते थे वे इसके अच्छे मित्र बन गए थे एक साल वहाँ बरसात बहुत कम हुई तालाब का पानी सूखने लगा अंशो ने कछुए के साथ दूसरे तालाब पर जाने का किया वे एक लकड़ी ले आए और उसका एक एक सी, अपनी अपनी चोट से पकड़ लिया बीच का भाग कछुए ने अपने मुंह से पकड़ लिया अंशो ने कछुए से कहा भाई तुम रास्ते में बोलना मत बोलोगे तो लकड़ी मुंह से छूट जाएगी और तुम नीचे गिर पड़ोगे दोनों हंस कछुए को लेकर उड़ने लगे रास्ते में एक गांव आया गांव के लोग इस प्रकार कछुए को लेकर उड़ते हुए हंसों को देखने के लिए जमा हो गए लोगों को देखकर कछुए से चुप न रहा गया उसने बोलने के लिए अपना मुंह खोला इसी समय लकड़ी उसके मुंह से छूट गई और वो जमीन पर गिर पड़ा और मर गया शिकारी की जगह आप होते तो क्या करते लेखिए शिकारी की जगह पर मैं होता तो मैं भी शिकारी की तरह ही हिरनी को अस्तपाल ले जाता और उसके बच्चों को भी अस्पताल ले जाता और उसकी रक्षा करता शिकारी की जैसे ही उसकी देखभाल करता और ठीक ही वो हो जाए तब उसका जंगल में, में छोड़ता तो विद्यार्थी मित्रों संपूर्ण सॉल्यूशन पूर्ण थे आ प्रकार सोल्यूशन मेलवा चैनल ने खास सब्सक्राइब कर देवे